बार बार नज़ला होता है, जुकाम होता है, छींकें आती हैं, या आपको साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम है, या फिर आपको ब्रोंकियल अस्थमा है, या यूं कह लीजिए कि रेस्पिरेटरी सिस्टम से जुड़ी हुई जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं आपको, चाहे आपको ब्रोंकियल अस्थमा है, क्रोनिक अस्थमा है, तो आपको छोटी सी एक एक्सरसाइज बता रहा हूं और ये बहुत ही बड़ा आपके लिए काम करेगी। जी हाँ दोस्तों, ये है एक ब्रीदिंग एक्सरसाइज है। आपने क्या करना है, लंबा सांस लेना है। आज तक जो हम सांस लेते आए हैं वो हम आधा सांस लेते हैं। अभी आप बैठे हैं, अभी आप देखिए कितना सांस ले रहे हैं, आप आधा सांस ले रहे हैं। आपने पूरा सांस लेना है, यानी कि लंबा सांस भरना है और लंबा ही आपने छोड़ना है। लंबा सांस लेना और लंबा सांस छोड़ना, ये आपने 10 मिनट के लिए करना है। और दोस्तों आप देखेंगे कि आप पहले सप्ताह में ही आपकी जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा कवर हो जाएगी। अगर आप इसको कंटिन्यू करेंगे तो आपकी रेस्पिरेटरी सिस्टम से संबंधित सभी प्रॉब्लम्स आपकी ठीक हो जाएंगी।